ओए हमारा इतना सारा सामान जाएगा शिफ्ट होने के लिए। हाँ, ये सारा सामान अपना ट्रक में जाएगा। देख हमारा बेड तो जा रहा है बंदर। यार मुझे डाउट है, सारा सामान आ जाएगा क्या? यार वो तो अब सारा रख के ही पता लगेगा कितना आएगा इसमें। हाँ यार, अभी तो सिर्फ बेड ही आया, अभी तो इतना सारा जाना है। चल आजा फटाफट ऊपर देख कर आते हैं, कोई सामान तो नहीं रह गया। यार मेरी ख्याल तो आ गया सब कुछ। ओए ये बर्तनों का बॉक्स तो रह ही गया। अच्छा, और कुछ तो नहीं है ना? और तो नहीं है, चल नीचे चलते हैं। ओ ये क्या, सारा सामान खाली हो गया? देख सारा सामान लोड हो गया अपना। तो फिर हम लोग भी अंदर बैठ के चले जाते हैं। अरे इसमें तो जगह ही नहीं बची, हम ना कंप्यूटर टेबल लेके कार में चलते हैं पीछे पीछे। हाँ चल, अपनी गाड़ी में चलते हैं पीछे पीछे नोएडा। हाँ और गाड़ी मैं चलाऊंगी। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब